साथियों नमस्कार। एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सीरप। साथियों ये गवर्नमेंट सप्लाई का सीरप है। साथियों मार्केट में बहुत से इसी कंपोजिशन के सीरप बिक रहे हैं, लेकिन अपने अपनी ब्रांड से कंपनी बनाती है। जैसे कि डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज का ये प्रोडक्ट है म्यूकोलाइट सीरप। म्यूकोलाइट सीरप जो है ब्रांड नेम है और जो कंपोजिशन वही सेम है, एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सीरप। साथियों अभी हम डिस्कस करेंगे म्यूकोलाइट के बारे में। कहने का मतलब है एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सीरप। डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, साथ ही साथ बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे, साइड इफेक्ट और इंट्रैक्शन एमआरपी की बात करेंगे। साथियों म्यूकोलाइट सीरप कहने का मतलब है एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सीरप यूज्ड टू ट्रीट वेरियस रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर। कहने का मतलब है आरटी रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर किसी तरह का है, उसमें इस्तेमाल करने का सीरप है एसोसिएटेड विद एक्सेसिव म्यूकस। कहने का मतलब है खांसी हो गई है और खांसी के बाद क्या हुआ कि बलगम जम गया है, तो ये क्या करता है, जो म्यूकस होता है उसको जो है एक्सपेल बाहर निकालने का काम करता है, लूज करता है म्यूकल को और बाहर निकल जाता है। ये कैसे वर्क करता है साथियों? इट वर्क बाय थिनिंग, पतला करता है, फिर लूज करता है म्यूकस, जैसे नोज में जब गया है या विंड पाइप में जब गया है या फेफड़े में लंग्स में जब गया है, और उसको क्या करता है मेक इट ईजियर और बाहर निकाल देता है। साथियों ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट हैं या सीओपीडी के पेशेंट हैं या बड़े आदमी हैं और उनको सर्दी जुकाम बुखार हो जाता है, उसके बाद खांसी आने लगती है, तो इस सीरप को सपोर्टिव मेडिसिन में जरूर दिया जाता है ताकि बलगम जो है फेफड़ों में जम ना पाए। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, जैसा कि अभी बताया, ब्रांड नेम जो म्यूकोलाइट है और जो कंपोजिशन है एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड है, डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज का प्रोडक्ट है। साथियों यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे तो ट्रीटमेंट ऑफ रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर एसोसिएटेड विद विस्कस म्यूकस या विसिड म्यूकस, जो इसे विस्कस म्यूकस जो चपक जाता है, और ये क्या करता है लूज करता है थिक, जो चपका हुआ म्यूकस है उसको थिक करता है और इससे मेक इट इजियर टू कफ आउट, निकल जाता है। साथ ही साथ क्या होता है कि सर्दी जुकाम बुखार हो गया, छाती जो है नमी से जकड़ी हुई है, टाइटनेस है, तो उसको ठीक करता है। साथ ही साथ सांस लेने में तकलीफ होती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग होती है, उसमें रिस्पांस करते हैं, विजिंग जिनको होती है उसमें इसका रिस्पांस बहुत अच्छा है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे, नोजिया वोमिटिंग एंड अपसेट स्टमक होने के चांस हैं, ये क्षणिक साइड इफेक्ट हैं। और ये वर्क कैसे करता है, एम्ब्रेक्सोल हाइड्रोक्लोराइड सीरप या म्यूकोलाइट कर सकते हैं। तो म्यूकोलाइट एक सीरप है, मेडिकेशन है, और ये क्या करता है इट थिन एंड लूजन म्यूकस, और ये बलगम को पतला कर देता है, जैसे कि नोज में चपक जाता है, विंड पाइप में चपक जाता है, लंग्स में चपक जाता है, और उसको क्या करता है मेक इट ईजियर और बाहर निकालने का ये काम करता है। साथियों जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट या केमिस्ट के पास जाते हैं, अगर कोई समस्या बताते हैं तो बहुत सी दवाइयाँ या वो बीमारियाँ जिनके साथ इंट्रैक्शन होने के चांस है, जैसे कि एम्ब्रेक्सोल अगर सीरप पी रहे हैं तो उसके साथ एमॉक्सिसिलिन कैप्सूल ना खाएं क्योंकि इंट्रैक्शन होने के चांस है, एरिथ्रोमाइसिन टैबलेट ना खाएं उसके साथ इंट्रैक्शन, और कोटिन फास्फेट का सीरप ना पिए अगर इसका, और या पेट में अल्सर है तो इसका सेवन ना करें। साथियों मार्केट में बहुत से ब्रांड हैं, जैसे कि रेड्डी लेबोरेटरीज का जिसका डिस्कस करें म्यूकोलाइट सीरप, एम्ब्रेक्सोल, उसी तरह से बहुत से ब्रांड हैं। लगभग 100 रुपए के अंदर ये सीरप आसानी से मिल जाएगा साथियों, और सरकारी अस्पताल में फ्री में, मतलब गवर्नमेंट सप्लाई में सीरप है, डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं और आपको मिल जाएगा निःशुल्क। साथियों वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।